Hey guys, what's up? This is Aparna. I hope you all are liking the content that we are creating. For all those people who are new here, we have this channel by the name of Aparna Jatin Shah. Hey guys, so this is pretty much the utensils that I have. Aap bhi aaj main akele thi, isliye itna kam hai. Otherwise, Jatin, mamma, aku rehte hai, to obviously iska triple rehta hai. But all that also goes in very easily. So I'll just load this and show you guys. By the way, अभी मैं लोड कर रही हूँ, but it is easy enough that your mate can load it. Normally मेरे घर में भी दीदी ही लोड करते हैं. So I'll show you guys. So ये मैंने ओपन कर लिया. Now, so ये बेसिकली 12 प्लेट सेटिंग है. यहाँ पे आपके बड़े 12 प्लेट्स आ जाते हैं. If you have more, you can use this also, but ये normally because मेरे बहुत plates नहीं रहते, I have more of these dishes, इसलिए I put this down. Then this is where your छोटा plates can come, basically your quarter plates. So I'll start loading and showing you guys. Now जो ज्यादा सॉइल्ड है वो मैं आपको दिखा देती हूँ. दिस इज वेयर आई हैड माय बटर मिल्क. तो इसमें काफी सॉइल्ड है ये. आई एम पुटिंग इट एज इट इज. ऑल द यूटेंसिल्स हैव टू गो अपसाइड डाउन. दिस इज अ मिनी स्पून, वो मैं नॉर्मली यहां रख देती हूँ. यू कैन सी दिस. इसमें आई थिंक देयर वाज मिर्ची पाउडर दैट आई एम पुटिंग हियर. Then this is again my green tea ka cup, so I am putting that here. Spoons I mostly put here, so वो वापस यहाँ आ गया है. ये इसमें I had श्रीखंड, so this is going here again. This is the bowl with the dal, that's going here. This is my strainer chai ka. That normally I put here upside down. Please remember if you are loading it. This is again pura ginger hai isme jo chai banti hai uski. Then yeah. This is where I put my oil. To ye pura oil wala hai which I'm putting here. This is basically इसमें दीदी ने दाल का कुछ तो भी काम किया था, so that is all as it is I'm putting. And what else is that? Again this is दाल का. दाल बहुत हो गई यार अपने पास. ये जो हमने ये डाला था उसका ये है ढक्कन. I'm putting it here. Spoons as usual go here. My strainer has something दीदी ने I think ghee and all लगाया है उसमें, तो that goes नीचे like this. And again my chai का proper chai goes here. Then one more spoon I have which is quite dirty. That is also going here. And now other things that I'm putting are these. You can see the plates are quite dirty. I'm putting it as it is. इसमें भी थोड़ा सा leaves and all लगा हुआ है. ये तो बहुत ही इसमें rice and all है. Normally I try and remove it, but because अभी I want you all to see the demo how it works. It can work like this also. Then the peeler. I am putting here again. Peeler's gone here. All my spoons are going here again. Spoon is also quite dirty if you can see. And my knife is going here. Mera ye niche ja raha hai. Yeah, so this is where. Now it is very important ki ye jo fan niche maine aapko dikhaya tha thodi pehle, jab aap डालो इफ यू कैन सी ये जो मैं मूव कर रही हूँ. यू हैव टू मेक श्योर दैट दिस
keeps moving. कोई भी ऐसी चीज नीचे नहीं जाए जो उसको obstruct करे. Okay. Another, I think this is also the ghee ka, which has gone. And what else are we left with? Upar ke liye ya. Okay, so I have this. ये दोनों भी मैं डाल रही हूँ. Now you have to make sure the only things that don't go inside the dishwasher are silver and aluminium. ये दो चीज आप अंदर नहीं डाल सकते. Other than that, I've tried putting in the glasses. I've put in colored glass. I've put in plastic. I have put in और क्या डाला है मैंने. स्टील भी डाला है. स्टील अभी नीचे भी जाएगा. So ये मैंने यहाँ का लोड किया है. इसमें बहुत सारा और आ जाएगा. आई एम जस्ट अभी एज ऑफ नाउ आज सिर्फ मेरे लिए यूज हुआ है इसलिए बहुत ज्यादा बर्तन नहीं था. नाउ दिस इज माई टी का विच आई एम प्लेसिंग हियर. दिस इज ऑल्सो क्वाइट डर्टी विच आई एम प्लेसिंग हियर. नाउ नॉर्मली सिर्फ प्री रिंस में वॉर्म नहीं करता है वॉटर. Otherwise, ये थोड़ा सा खाना भी बचा है which I'm placing so that I can show you guys कि वो वहाँ ये वाले एरिया में कैसे accumulate होता है. This is my crystal jug which has lot of dahi in it. वो भी मैं I am placing here. I've placed it here. This is my milk jar जो मैं place कर रही हूँ. Then this is also something that Didi had done with curd. तो वो भी यहाँ आ गया. इट हैज कम हियर. दिस हैज राइस इन इट विच इज अगेन स्टील सो दैट गोज. दीज आर द क्रिस्टल. इसमें भी थोड़ा आई थिंक सब्जी या कुछ थी सो दैट गोज. दिस इज अगेन अनदर क्रिस्टल बोल. इसमें भी कुछ पानी है. दैट इज गोइंग हियर. सब उल्टा रखना इज वेरी इंपॉर्टेंट. नाउ दिस इज वेयर माई दीदी हैड बॉइल्ड द मिल्क. तो ये एज इट इज आई डिडंट स्क्रेप इट. आई एम पुटिंग इट एज इट इज. दिस इज अगेन आई थिंक मिल्क बॉइल हुआ था या कुछ था. एंड दिस फूड इन इट सो आई एम प्लेसिंग दिस हियर. और एंड द नेक्स्ट वन इज दिस. इसमें तो काफी आई थिंक वेजीज एंड ऑल पड़े हुए हैं. आई एम प्लेसिंग दिस ऑल्सो ऐसे. ठीक है. अब इफ यू सी आई हैव प्लेस्ड ये ऑलमोस्ट 1/4 है जितना इसमें आ सकता है. सो दिस इज हाउ आई हैव प्लेस्ड. नाउ सॉल्ट और रिंसेड ऑलरेडी इसमें एडेड है. सो आई एम जस्ट पुशिंग दिस बैक एंड आई विल पुट सम डिटर्जेंट हियर. सो दिस इज माई डिटर्जेंट. ये मैं ऐड कर रही हूँ. सो इसमें भी दो स्लॉट्स होते हैं. इफ यू कैन सी प्रॉपरली एक 25 लिखा हुआ है, एक 15. अगर आपका हाफ लोड है तो आप 15 भी डाल सकते हैं. सो आई विल ओनली पुट 15 बिकॉज मेरा हाफ लोड है. नाउ आई हैव पुट दिस. अब आई हैव क्लोज दिस. यहाँ पे रिंसेड ऑलरेडी है और इधर जो मैंने आपको बताया था वो ऑलरेडी है वहां पे सॉल्ट डाला हुआ. सो आई एम नॉट पुटिंग. Now I am closing this up. I'll turn on the light, the electricity, and then I will. Pani already on hai isme, isliye I'm turning this on. Now because main intensive kadhai karne wali hu, I am taking this. बिकॉज आई ऑलरेडी हैव अ लॉट ऑफ वो जो क्रिस्टल वाला था जिसमें कर्ड था एंड दाल एंड ऑल है वो मोस्टली इंटेंसिव कढ़ाई से जाता है. इफ आई वॉन्ट टू स्टार्ट बाद में या अभी आई कैन पुट दिस बट राइट नाउ आई एम स्टार्टिंग एज इट इज. सो दिस गेट्स स्टार्टेड. या आई विल सी यू गाइज वंस दिस इज डन. गाइज तो ये यहाँ पे जब 0-0 हो जाता है उसके बाद यू हैव टू वेट अ वाइल. जब यहां से नंबर्स कंप्लीटली हट जाता है दैट्स व्हेन यू कैन ओपन. सो फर्स्ट आई विल जस्ट टर्न दिस ऑफ और अब आई विल शो यू गाइस. सो यू कैन सी यहाँ पे जो गंदा था वो पूरा एंड यू कैन ऑल्सो सी स्टीम कितनी बनती है अभी. आई कैन एक्चुअली फील पूरा
वेपर आता है गरम गरम. दिस गेट्स ओपन्ड, यहाँ से पूरा डिटर्जेंट हैज बीन यूज्ड. नाउ दिस इज हाउ इट लुक्स. आई विल शो यू वन बाय वन ओपन करके. सो बेसिकली अभी जब मैं ये टच कर रही हूँ, दीज आर वेरी वार्म बिकॉज बहुत ज्यादा गर्म, 70 डिग्री वाटर हीट कर लेता है. सो इट इज वेरी वार्म. नाउ इफ यू रिमेम्बर, ये ग्लासेस थे. सो दीज आर ऑल द ग्लासेस. तेल का एकदम, दिस वॉज द वन जिसमें आई थिंक दीदी ने डाला हुआ था तेल. सो दैट्स कम्प्लीटली गॉन, आई कॉन्ट फील एनी थिंग इनमें. दिस वॉज ऑल दाल वाला बोल्स. आई जस्ट पुट इट अ लिटिल हाई. सो दिस ऑल्सो इज कम्प्लीटली क्लीन. लुक एट दिस, इसमें भी आई थिंक दाल या कुछ था. नाउ दीज आर ऑल द, इसमें इफ यू रिमेम्बर आई हैड सेड इसमें कर्ड एंड श्रीखंड एंड ऑल लगा हुआ था, वो सब एवरीथिंग हैज बीन टेकन ऑफ. नाउ दिस ऑल्सो एड शाइन गाइज बाय द वे. ये इसमें अब जिंजर ग्रेट किया हुआ था. नाउ दिस वॉज द ग्रेटर, दिस वॉज द ग्रेटर. दिस इज एब्सोल्यूटली क्लीन. नॉर्मली जो हाथ से धोने पे यहाँ लेफ्ट राइट में आता है वो पूरा, ये साइड्स में जो जमता है, दैट्स ऑल बिन टेकन आउट. नाउ दिस, दीज आर द स्ट्रेनर्स मेरे चाय का, दैट्स एब्सोल्यूटली क्लीन. यू कैन सी दिस, देन यू कैन सी दीज वर दाल एंड सब्जी का. सो या This had आगे पीछे lot of चावल and दाल in it, वो सब clean हो गया है. Yeah, so I think ये तो आपको दिख गया how clean has it been. Now we'll just go quickly to the नीचे वाला shelf and pull that out. Okay, so if you guys remember, these plates were quite dirty. ये वो वाला है जिसमें दीदी ने दही लगा रखी हुई थी. इट हैज बीन एब्सोल्युटली क्लीन. देयर वाज राइस इन दिस, इसमें भी आई थिंक मिल्क रेसिड्यूज थे, दैट हैज बीन क्लीन कंप्लीटली. एंड वील गो, ओह माय गॉड, स्टील और गर्म हो जाता है बाय द वे गाइस. सो ये इसमें सब्जी थी. So that's gone. Then this is another steel utensils. इसमें पूरा दूध था, if you all remember. That has gone completely. This was my, I think tea का था ये. नहीं नहीं नहीं. This was the one जिसमें tea था. Let's see. Yeah. So this is the chai का utensil that I had. इसमें भी देयर वाज दही विच इज एब्सोल्युटली क्लीन. एंड प्लेट्स आर ऑल क्लीन, यू ऑल कैन सी पूरा क्लीन है प्लेट. सो या गाइस, दिस इज प्रीटी मच द रिव्यू ऑफ डिशवॉशर. आई एम एक्सट्रीमली एक्सट्रीमली हैप्पी विद इट. आई विल पुट द लिंक इफ इट इज स्टिल अवेलेबल ऑन Amazon. If you want to order, and if there's any other confusion, please put it in the comment box. Normally, जो एक myth होता है कि आपको पूरा scrub करना पड़ता है पहले before you can put it in the dishwasher. I just showed you that is just a myth, that is not true at all. मैंने सब खाने and all के संग, दूध के संग, बिना scrub किए अंदर डाले थे, and I'm extremely happy with this product. So I hope this was enjoyable and informational, and please subscribe to my channel if you like the content that we are creating, and until I see you guys again, I love you guys.